पैसा कमाने के लिए एजुकेशन नहीं चाहिए। हर कार्ट वेंडर को मैं देखता था, वो ना इंग्लिश बोलता है, ना ढंग के कपड़े पहनता है, ना तो उसको कोई किताब, उससे तुम कोई करंट अफेयर्स पे बात करो उसको नहीं पता है, प्राइम मिनिस्टर कौन है उसको नहीं पता है, राइट। बट उसको पैसा कमाना आता है, राइट। तो अगर आप कुछ भी करते हो, आपको अंग्रेजी बोलना नहीं आती है, राइट, नो प्रॉब्लम, पैसे कमाओ, अपनी जिंदगी को अच्छा बनाओ, दैट्स गुड इनफ, राइट।